टुडे आज मेरा आ गया है ऑर्डर। मेरी बहन को उसको बहुत उसको स्लाइम बनाने का बहुत शौक है। हमने मंगवाया है एक्टिवेटर विद ग्लू और आज हम इसकी अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। बहुत मज़ा आएगा दोस्तों। सब्सक्राइब करिएगा वीडियो चैनल को और वीडियो लाइक करना भूलिएगा ही ना। दोस्तों हम अनबॉक्सिंग करना स्टार्ट करने वाले हैं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। यस यस वाव, ये दराज से हमने ऑर्डर करा। ये लोग कहते हैं दराज फेक है, लेकिन हमें थोड़ा अच्छा लगता है। ओ भाई, ओ माय गॉड, व्हाट इज दैट गाइस, ये देखें आप। वाव, ये एक्टिवेटर आई थिंक एंड ग्लू दिस इज activator and glue. This is activator. ओ या दोस्तों, हमने ये खरीदा है पता नहीं कितने का। ये डिलीवरी चार्जेस काफ़ी कम थे। ओ माय गॉड, oh my god, this is activator